नमस्कार जी, मैं अनीता, हमारी नेचुरोपैथ न्यूरोथेरेपिस्ट। आज हम आपको इनडाइजेशन जिनको दिक्कत हो जाती है उनका आपको ट्रीटमेंट बताएंगे। हमारे साथ सुप्रीत जी हैं। इनको गैस, एसिडिटी, मोशन लूज आते हैं, डकार, इनडाइजेशन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं इनको। बैक पेन, सर्वाइकल, शोल्डर पेन और भी बहुत सारी परेशानी है। फिलहाल हम इनडाइजेशन का इनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं। आपको ये ट्रीटमेंट बताएंगे। अब अगर आपको सेम ये दिक्कत है तो आप ये घर पे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले हम इनको स्ट्रेचिंग कराएंगे, उसके बाद न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट देंगे। आइए ट्रीटमेंट। फोल्डिंग लेग्स कराएंगे। फोल्डिंग लेग करो, एकदम अच्छे से प्रेशर से आप खुद पकड़ो यहाँ से। देखिए बॉडी काफी स्टिफ है, थोड़ा और पीछे करके पकड़ो ऐसे। हाँ, एकदम अच्छे से लगाओ प्रेशर। इस तरह से आप अपनी क्षमता अनुसार रखेंगे। आप काउंटिंग भी कर सकते हैं या 1 से 2 मिनट भी रख सकते हैं। बहुत अच्छे से प्रेशर देके इस तरह से आपको होल्ड रखना है। ये आप 3 बार करेंगे, ठीक है। आप हाथ सीधे रखो ना, हाथ सीधे करो। हाँ, बिल्कुल सीधे करो। हाँ, इसके बाद ये मरकट आसन करेंगे। एकदम बहुत बढ़िया सा प्रेशर देंगे, हेल्प करेंगे उनकी। आप अगर वो खुद कर पाए तो ज्यादा बेटर है, नहीं तो इस तरह से हेल्प करेंगे। दूसरी तरफ आपको अपने पैर और फेस ऑपोजिट रखना है। ये भी आप कम से कम 3 बार करेंगे। ये पंजे नीचे करो। हाँ, पंजे नीचे करो। हाँ, ये आप काउंटिंग कर लो, 20 की काउंटिंग कर लो। ये देखो, इनको ये करने में काफी दिक्कत हो रही है क्योंकि पेट के मसल्स वीक है। ये करने से पेट के मसल्स भी स्ट्रांग होंगे और आपकी जो एक्स्ट्रा फैट होगी ना, फिर से कीजिए। ये सेकंड टाइम करें। ये पंजे नीचे। जैसे इनको क्रैम्प्स भी पड़ते हैं, अगर टांगों में दर्द है तो उसके लिए भी काफी अच्छा है। हाँ, इस एक्सरसाइज के लिए आप किसी की हेल्प ले सकते हैं घर में। ये बहुत बेटर रहेगी। ये देखिए, इस तरह से पेशेंट से पूछ के जितना वो ले पाए हम उतना ही स्ट्रेच करेंगे। ये देखिए, इस तरह से डाइजेशन के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा स्ट्रेचिंग। इधर भी बनाओ। हाँ, गुड। और ऊपर करो। ये तो मैं खुद ही कर लेता हूँ। कितना करोगे? ये नीचे लगाओ। हाँ, छोड़िए। ये हाथ यहाँ लगाइए, छोड़ो। ये हाथ यहाँ लगाओ, यहाँ। हाँ, यहाँ लगाए। अब करो ऊपर। सूरज जी यहाँ पे पैर रखो। ये नीचे रखना है आपको। हाँ, चलो करो ये। हाँ, थोड़ा और। ये जितना सीधा हो जाए करो बस। हाँ, ये दोनों पैर से इस तरह से पकड़ के। ठीक है, इतना ले पा रहे हो ना? ठीक है। हाँ, एक पैर को क्रॉस करके दूसरे को इस तरह से हाथ से थोड़ा प्रेशर देना है। चलो सुरेश जी। हाँ, इस तरह से आप घर पे किसी की हेल्प ले लेना, ठीक है। इस तरह जितना पेशेंट ले पाए थोड़ा और करो, ठीक है। हाँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम होल्ड रखेंगे। ये पेट के मसल्स के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, डाइजेशन सिस्टम के लिए भी अच्छी है। इस तरह से ये स्ट्रेचिंग आप करेंगे किसी की हेल्प लेकर। अपनी स्ट्रेंथ अनुसार आप होल्ड रखेंगे। आपको वज्रासन में बैठना है और खाना खाने के 10-15 मिनट के लिए डेली, जब भी आप खाना खाओ डेली बैठना है। अब आप नाभि पे ये दोनों हाथ लगाओ अपने। हाँ, तो आ जाओगे जितना हो सके ये आपसे। हाँ, यहाँ पे आप होल्ड रखना क्योंकि जितना हो जाए जरूरी नहीं है परफेक्ट होगा, जितना भी हो जाए। इस एक्सरसाइज में आपको हेल्प लेनी है किसी की, बहुत ही आराम से, जितना पेशेंट ले पाए आराम से जैसे मैं। हाँ, हो गया। अब ये सीधा करो। नहीं हो पा रहा इससे ज्यादा नहीं, थोड़ा और। हाथ उठाओ, यहाँ पे रखो हाथ आगे। बस ओके। होल्ड तो रखो, ऐसे होल्ड करना। ये देखिए काफी स्टिफनेस है अभी। इस तरह से आप हेल्प लेंगे परिवार में से किसी की,
ये एक्सरसाइज जरूर करनी है। ये बहुत अच्छे से एक्सरसाइज बिल्कुल आगे तक फोल्ड हो जाएंगे। तो ये कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज हैं जो हमने सुप्रीत जी को कराई हैं, ये आप जरूर कीजिएगा घर पे। इसके साथ हम इनको न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट देंगे और नेचुरोपैथी का भी। तो न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट काफी लंबा है, वो तो नहीं बता पाएंगे हम आपको, फिर दूसरी वीडियो में बताएंगे। अभी आज हम आपको नेचुरोपैथी का इनका जो ट्रीटमेंट है, मड थेरेपी देंगे हम, स्टीम थेरेपी देंगे इनको, वाटर थेरेपी, वो जरूर बताएंगे आपको। नमस्कार।